नमस्कार स्टुडिओत मैं मयूरी मुहूर्त एटा खबर लै आहिछो एगराकी पदपथर भिखारी भिखारीगराकीर मुखत हलहलिया इंग्राजी केनेकै भिखारीगराकी पदपथत आहि पाले जेतु एटा साधारण जीवन जापन करिसिल प्रथमते पदपथत केनेकै आहि पाले हरल इंग्राजीत वर्णना करिले स्वाति नामर महिलागराकी এই মুহূৰ্তৰ হে খবৰ জনাই আছে দৃশ্যাংশসমূহ দেশজুৰি ভাইৰেল হৈ পৰিছে এই দৃশ্যাংশসমূহ আমাৰ হাতত আহি পৰিছে স্বাতি আই হেভ সিন হার অন আ সি ঘাট হেল্ল' স্বাতি হাই হোৱাট ইজ দ্য ফুল নেম হাই হেল্ল' নমস্তে মেৰা নাম স্বাতি হে আই এম স্বাতি আই এম ফ্ৰম সাউথ ইণ্ডিয়া আই ষ্টাডিড এ ডিগ্ৰী ইন বি এছ চি কম্পিউটাৰ আই When my baby born, I have been paralyzed. Okay. Right side. Okay. So for how long you are in Varanasi? 3 years. 3 years, and you have been just begging. You have no job. So you are having a degree in computers. Are you looking for a job? Okay. Okay. You want job in Varanasi? You could do that. Do that. Okay. See Swati, she is living on a Sighat. I request all of you to find a job she desired. She is bachelor's in computer sciences, and it will be grateful for all of you if we can find a job for her. Okay, Swati. Thank you. Help for Swati, bolo, bolo. Help Swati to your level. Swati really deserves a better life. A person who is graduated in computer sciences really needs something better than this. She is begging on a Sighat. That is not what she deserves. Swati will be surely doing something for you if you can find. Best of luck, Swati. Thank you. Thank you. You want to say anything else? Anketbur Drishanko ahi porise. I won't. E Drishanko homo agbohasu. Eta sadharon jibon japon korisil egoraki mohila. Varanasir egoraki mohila nam Swati. Dekhjure ei homo Drishanko viral hoi porise. সরল ইংরাজীত মহিলাগুলাকে বর্ণনা করেছে বেদনাদায়ক জীবনের কথা স্বামী আর পরিয়ালের সঙ্গে একটা সাধারণ জীবন যাপন করেছিল এইগুলি মহিলায় প্রথমটো সন্তান জন্ম দিয়ার পাছতেই মহিলাগুলির কু অংশ অকামিলা হয়ে পড়ছিল আর তার পাছতেই সলনি হয়ে পড়ছিল এইগুলি মহিলার জীবন এনেদরে পদপথতেই দীর্ঘদিন ধরে প্রায় 3 বছর ধরে মহিলাগুলিকে বসবাস করে আছে বারাণসীর পদপথত 3 বছর ধরে এগারী মহিলায় কঠোর জীবন অতিবাহিত করেছে কিন্তু স্বামী আর পরিয়ালের সঙ্গে একটা সাধারণ জীবন যাপন করেছিল এগারী মহিলায় সকল স্বাভাবিক আছিল কিন্তু প্রথমটো সন্তান জন্ম হওয়ার পাছতেই মহিলাগীর সু অংশ অকামিলা হয়ে পড়ছিল আর তারপর নির্দয়ভাবে পরিয়ালে মহিলাগীক ঘরের বাহির করে দিছিল ঘরের বাহির করে দিয়া মহিলাগীকে উপায়ন্তর হয়ে দিশহারা হয়ে পড়ছিল আর কেনেবাকৈ বারাণসীত উপস্থিত হয়েছিল এগারী মহিলা তার পাছতেই সকল শেষ হয়ে গেল মহিলাগীর আর এনেদরে 3 বছর ধরে পদপথত কটাইছে এগারী মহিলায় নাম স্বাতি উচ্চ শিক্ষিতা স্বাতির জীবন সংগ্রামের কাহিনী এতিয়া ভাইরাল হয়ে পড়ছে সোশ্যাল মিডিয়া দেশজুড়ি ভাইরাল হয়ে পড়ছে একাংশ লোকে স্বাতিক মানসিকভাবে বিকারগ্রস্ত বলে কৈছিল আর তারপর নিজের কঠোর জীবন সংগ্রামের সকল ঘটনা সরল ইংরাজীত বর্ণনা করেছে এইগারী মহিলায় আই এম কমিং ফ্রম সাউথ ইন্ডিয়া इधर 3 साल हो गया मुझे मैं गुजर जाने के लिए आया है मेरा फर्स्ट पति छोड़ दिया है मुझे 2 बच्चा पैदा होने के बाद 2 बच्चा लोग माँ का घर में है सेफ्टी जगह में तो अब कितने पढ़े लिखे हो क्या है शिक्षा शिक्षा की क्या है मेरा आई एम इन डिग्री बीएससी कंप्यूटर्स डिग्री इन बीएससी कंप्यूटर्स लव मैरिज किया था सर माय फर्स्ट बार तो अब ये कुत्ता लोगों को बहुत प्यार करते गोपाल जी इसलिए मैं इससे भी प्यार किया करके शादी किया था बस इतना ही नौकरी के लिए भी आप यहाँ बनारस में नौकरी के लिए नहीं है मुझे दुकान लगाने के लिए तो हेल्प कर दो दुकान लगाने के बाद मेरा कमाई रहते मैं सब कुछ कर सकते
आप आधार कार्ड और रेशन कार्ड भी चाहिए मुझे। मैं गवर्नमेंट से सब कुछ चाहता है, मुझे विकलांग का पेंशन भी चाहिए, मुझे राइट साइड पैरालिसिस है। अरे दुकान लगाने के लिए हेल्प चाहता है सर, और मैं कुछ क्या चाहता है अब? डीएम बनने के लिए मुझे देते क्या आप लोग साथ? डीएम बनना है मेरा इच्छा है, आप लोग साथ देते क्या? मैं गवर्नमेंट को इंसल्ट करने के लिए ये बात पूछता नहीं आप लोगों से। अभी तो प्रशासन द्वारा हम लोग सोच रहे हैं, अरे बहुत से एनजीओ वाले आए लेकिन कोई तैयार नहीं हुआ, आते हैं भोकाल पेड़ के चले जाते हैं। मैं सुबह बनारस एम बलराम मिश्रा के यहाँ तो गंगा आरती के बर्तन मारता हूँ। आप लोग घाट पर ही अपना गुजारा करते हैं? ये भीख मांगती थी, इनको पता नहीं क्या है, मुझे सोचा कि हम लोग दुकान लगा लेंगे तो भिखमरी का भीख मांगने का समस्या खत्म कर देंगे। मतलब क्या नाम है आपका? आई एम स्वाति। स्वाति कहाँ की आप रहने वाले हो, यहाँ कब से आए? मैं आई एम कमिंग फ्रॉम साउथ इंडिया, इधर 3 साल हो गया मुझे। मैं गुजर जाने के लिए आया है, मेरा फर्स्ट पति छोड़ दिया है मुझे, 2 बच्चा पैदा होने के बाद 2 बच्चा लोग माँ का घर में है, सेफ्टी जगह में। तो आप कितने पढ़े लिखे हो, क्या है शिक्षा आपकी क्या है? मेरा आई एम इन डिग्री बीएससी कंप्यूटर्स, डिग्री इन बीएससी कंप्यूटर्स। बीएससी है, उसके बाद आप नौकरी के लिए यहाँ तलाश होते हो? लव मैरिज किया था सर मैं फर्स्ट बार, तो अब ये कुत्ता लोगों को बहुत प्यार करते गोपाल जी, इसलिए मैं इससे भी प्यार किया करके शादी किया था, बस इतना ही। नौकरी के लिए भी आप यहाँ बनारस में तलाश की? नौकरी के लिए नहीं है, मुझे दुकान लगाने के लिए तो हेल्प कर दो, दुकान लगाने के बाद मेरा कमाई रहते मैं सब कुछ कर सकते। आप आधार कार्ड और रेशन कार्ड भी चाहिए मुझे। मैं गवर्नमेंट से सब कुछ चाहता है, मुझे विकलांग का पेंशन भी चाहिए, मुझे राइट साइड पैरालिसिस है। अरे दुकान लगाने के लिए हेल्प चाहता है सर, और मैं कुछ क्या चाहता है अब? डीएम बनने के लिए मुझे देते क्या आप लोग साथ? डीएम बनना है मेरा इच्छा है, आप लोग साथ देते क्या? मैं गवर्नमेंट को इंसल्ट करने के लिए ये बात पूछता नहीं आप लोगों से। क्या नाम है? अभी तो प्रशासन द्वारा हम लोग सोच रहे हैं, अरे बहुत से एनजीओ वाले आए लेकिन कोई तैयार नहीं हुआ, आते हैं भोकाल पेड़ के चले जाते हैं। मैं सुबह बनारस एम बलराम मिश्रा के यहाँ तो गंगा आरती के बर्तन मारता हूँ। आप लोग घाट पर ही अपना गुजारा करते हैं? ये भीख मांगती थी, इनको पता नहीं क्या है, मुझे सोचा कि हम लोग दुकान लगा लेंगे तो भिखमरी का भीख मांगने का समस्या खत्म कर देंगे, मतलब हम लोग कुछ आगे बढ़ तो उसी लिए मदद मांगी थी। उसकी मदद में कहाँ से कहाँ पहुँच गया बात, मदद कोई नहीं किया, बात आगे पहुँच गई। पेट पालने के लिए दुकान लगाना चाहिए। আৰু এয়া আপোনালোকে মন্তব্য শুনিলে, এগৰাকী স্বাতীয়ে প্ৰেম বিবাহ কৰিছিল আৰু অৱশেষত এই দশা হ'ল স্বাতীৰ। পদপথত 3 বছৰ ধৰি থাকিবলগীয়া হৈছে, কিন্তু প্ৰথমটো সন্তান জন্ম হোৱাৰ পাছতেই কু অংশ অকামিলা হৈ পৰিছিল মহিলাগৰাকীৰ। ডিএম হোৱাৰ ইচ্ছা আছিল এইবুলি প্ৰকাশ কৰিছে মন্তব্য, ডিএম হোৱাৰ ইচ্ছা আছিল স্বাতীৰ, কিন্তু সকলো শেষ হৈ গৈছে। এতিয়া চৰকাৰৰ ওচৰত সহায় বিচাৰিছে সংবাদ মাধ্যমৰ জৰিয়তে মহিলাগৰাকীয়ে। উচ্চ শিক্ষিত মহিলাগৰাকীৰ এই ভিডিঅ' দেশজুৰি ভাইৰেল হৈ পৰিছে, ইয়াৰ পাছতেই প্ৰতিক্ৰিয়াৰ সৃষ্টি হৈছে।